देखी तो अपन छोड़ के आला कन्या लूटा लागल देख रहे भाई हमारे जाबिर चाचा कैसे रड बांध रहा है। ये सब बच बच के बांध रहा है प्लास्टिक में और वो अकेले। पैराशूट दो हम पिंधेंगे भाई पैराशूट हमरो आवे चाहिए ने। एक नंबर बाबा एकदम इतना सब भींग भींग के बांध रहा। चल जी बैठिए, चल आगे बैठा है यहाँ। हाँ सब भींग भींग के एकदम प्लास्टिक पहन पहन के काम करो एकदम धूमधाम से। अरे हम लोग का चाचा है ना वो वाटर प्रूफ वाला आदमी है, वो नहीं भींगता है, कोई दिक्कत नहीं। हाँ देख रहे हैं उसको जूम करके दिखा रहे हैं, वो वाटर प्रूफ वाला है, वो नहीं भींगता है कभी। हाँ सब हम लोग यहाँ परेशान है प्लास्टिक पहन पहन के। उसमें भी रड का काम फाइनल नहीं हुआ है और उसमें भी सीमेंट दुकान वाला कुछ नहीं देता है। हाँ वो साथ में ठेकेदार भी करता है। देखिए सब आदमी गरीब है और गरीब की वजह से सब भींग भींग के काम उम कर रखा। चलिए ठीक है, हम लोग को ठेकेदार भी भींग भींग के काम कर रहे हैं। शाबाश प्लास्टिक बांध ले बो, बांध ले। नहीं बांध भी भींग तब जाके दिखा देव भाव छुआ के कितना भींग भींग के काम करे पैसा वैसा तो लूट ली मुँह कह देवे। हाँ सब हम लोग लगे हुए हैं रड बांधने में। देखिए और बारिश भी हो रही है। हाँ कोई बात नहीं, पूरा आज रड का काम फाइनल होगा। कल ढलाई है इसीलिए हम लोग सब जोर शोर से लगे हुए हैं। कल ढलाई इसलिए जोर शोर से लगे हुए हैं। देखिए हमारा ढलाई, हाँ ढलाई कर पाते हैं कि नहीं, पूरा एकदम चकचकाल ऐसा बोल दे कोई यादगार। हम लोग का ठेकेदार कहाँ छाता मिल गया उनको। दोस्तों इतना ज़्यादा पानी आ रहा ना कि सभी लोग उतर गए यहाँ से। जो पानी में काम कर रहे थे हम लोग बच बच के, देखिए सभी लोग उतर गए नीचे। बहुत ज़्यादा पानी आ रहा है, इतना ज़्यादा आ रहा कि मोबाइल का कैमरा भी नहीं संभल रहा है। सो दोस्तों नीचे जा रहे हैं अब। बहुत ही ज़्यादा पानी आ रहा है दोस्तों। देखिए कैसा बच रहे हैं उसको, कैसा बना के प्लास्टिक में। देखिए आप भी देख सकते हैं, देखिए पूरा भीग रहे हैं और मोबाइल भी भीग रहा है। सो दोस्तों वीडियो रख रहे हैं यहीं पे। पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन घंटी को दबा दीजिएगा।